के केस में सुनी थी। घटना क्या है, म्यांमार का एक एयरक्राफ्ट भारत में क्रैश हो गया है। क्रैश कहां हुआ, मिजोरम में हुआ। क्यों क्रैश हुआ, क्योंकि एक ऐसे हवाई जहाज से, हवाई पट्टी से उड़ रहा था जो टेबल टॉप थी। टेबल टॉप का मतलब पहाड़ी के सतह पर ऊपर बनी हुई थी, जो कि बहुत रिस्की टेबल टॉप मानी जाती हैं। भारत के अंदर कुल 5 ऐसी बेहद रिस्की रनवेज हैं, उनमें से एक जगह पर, लैंगपुई नामक जगह पर यह हुआ है। अच्छा, क्या करने आया था वहां पे म्यांमार का एयरक्राफ्ट? म्यांमार का एयरक्राफ्ट अपने कुछ सिपाहियों को, सैनिकों को लेने आया था। कौन से सैनिक? जो वहां से भाग के आए हुए थे। कहां आए हुए थे? इंडिया में, मिजोरम में आए हुए थे। बड़ा सवाल है, म्यांमार के सैनिक भारत क्यों आए हुए थे भाग करके भाई? तो आज के सेशन में ये जानेंगे।